الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأهلة، قل هي مواقيت للناس والحج، وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها، ولكن البر من اتقى، وأتوا البيوت من أبوابها، واتقوا الله لعلكم تفلحون. صدق الله العلي العظيم، وبلغنا رسوله النبي الأمين الكريم، ورحمة على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. یہ سورہ بقرہ کی آیت نمبر 189. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس سے پہلے یہ ذکر گزرا کہ تم آپس میں ایک دوسرے کا مال باطل طریقے سے، غلط طریقے سے نہ کھاؤ. اب یہاں پر جب، یعنی یہ کہ باطل طریقے سے ایک دوسرے کا مال نہ کھاؤ، اللہ کی کچھ حدود ہیں اس میں رہ کر، اور یہاں سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے چاند کے تعلق سے فرمایا کہ لوگ آپ سے پوچھتے ہیں چاند کے تعلق سے کہ چاند گھٹتا بڑھتا کیوں ہے، یہ کم زیادہ کیوں ہوتا ہے. شروع میں بالکل باریک سا بال جیسا ہوتا ہے، پھر اس کے بعد تھوڑا سا بڑھتے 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 پورا مکمل ہو جاتا ہے، پھر اس کے بعد گھٹتے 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 آخر مہینے میں پھر ختم ہو جاتا ہے، غائب ہو جاتا ہے، نظر نہیں آتا دو دن، پھر دوبارہ سے پتلا سا چاند نکلتا ہے. یہ جو باریک سا دو دن جو باریک نظر آتا ہے، اسے اہلہ کہتے ہیں، اسے ہلال کہتے ہیں. یہ ہے ہلال، کہ ابھی نیا نیا چاند ظاہر ہوا، یہ ہلال. پھر اس کے بعد دو دن کے بعد جب یہ چاند تھوڑا سا موٹا ہو جاتا ہے، اب یہ قمر ہے، اب اسے قمر کہتے ہیں. یعنی ہلال تھا ابتدا میں، پھر قمر ہو گیا، پھر قمر کے بعد جب وہ مکمل گول ہو جاتا ہے، مکمل آتا ہے چودھویں پندرہویں چودھویں کو، تو اسے بدر کہتے ہیں. بدر یعنی ہم کہتے ہیں چودھویں کا چاند، تو وہ ہے بدر. اور پھر واپس گھٹتے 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 ختم ہو جاتا ہے. تو حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ایک دوسرے صحابی تھے، ان دونوں نے یہ سوال کیا اللہ کے رسول کی بارگاہ میں، دونوں نے مل کر سوال کیا کہ یا رسول اللہ، یہ چاند گھٹتا بڑھتا ہے، آخر وجہ کیا ہے، کیسے ایسا ہوتا ہے اور کیوں ہوتا ہے؟ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں کوئی جواب دے، اس سے پہلے وحی الہی نازل ہوگی. رب فرماتا ہے یسألونک عن الہ اللہ، اے محبوب، یہ لوگ آپ سے چاند کے تعلق سے پوچھتے ہیں کہ یہ کیوں ایسا ہوتا ہے، چاند کے بارے میں پوچھتے ہیں. قل ہی مواقیت للناس والحج، اے محبوب آپ فرما دیں کہ یہ لوگوں کے لیے وقت جاننے کا آلہ ہے، اور حج کے ایام، حج کی تاریخ جاننے کا یہ آلہ ہے. آلہ مطلب مشین، آلہ کا مطلب ہے مشین. تو اب یعنی وہ مشین تو ہے، لیکن یوں سمجھئے کہ وہ ہمارے لیے کیلنڈر ہے. اللہ نے چاند کو ہمارے لیے کیلنڈر بنا دیا، اسی کو کہتے ہیں، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے مواقیت للناس، یہ لوگوں کا بھی کیلنڈر اور حج کا بھی کیلنڈر ہے. حج کا ذکر یوں اس لیے کیا، حالانکہ زکوٰۃ کے لیے بھی ہم چاند دیکھتے ہیں، چاند کی تاریخوں کا اعتبار ہے، حج کے لیے بھی چاند کی تاریخوں کا اعتبار، عورت کی عدت کے لیے بھی چاند کی تاریخوں کا اعتبار، رمضان کے روزوں کے لیے بھی چاند کی تاریخوں کا اعتبار، تو یہ ساری چیزوں میں چاند کی تاریخوں کا اعتبار ہوتا ہے. لیکن یہاں اللہ نے حج کا ذکر فرمایا، روزے زکوٰۃ کا نہیں، اس لیے کہ حج بڑی اہم عبادت ہے، بڑی اہم عبادت ہے. اور حج جو ہے وہ سال میں ایک بار ہوتی ہے، اور ایک مخصوص جگہ میں ہوتی ہے. آپ کہیں بھی زکوٰۃ کہیں بھی ادا کر سکتے ہیں، جہاں ہو وہیں سے ادا کر سکتے ہیں. اور آپ جو ہے روزے وہ آپ جب رمضان آیا جہاں بھی ہو آپ وہاں ادا کر سکتے ہیں، لیکن حج آپ نوساری میں رہ کر ادا نہیں کر سکتے، کسی اور شہر یا سٹی میں رہ کر آپ حج ادا نہیں کر سکتے. اگر آپ کو حج ادا کرنا ہے تو پھر آپ کو کعبہ جانا ہی پڑے گا، مکہ معظمہ آپ کو جانا ہی پڑے گا. اور مکہ معظمہ میں بھی آپ مکہ میں ہیں کبھی بھی پہنچے اور جا کر حج کر لیں، کہتے ہیں ایسے بھی نہیں ہے. پھر وہاں اس کی تاریخیں فکس ہیں، انہی تاریخوں میں آپ کو حج کرنا ہے، اور وہ تاریخیں چاند کی تاریخ ہیں، چاند کی تاریخ. تو اس لیے حج چونکہ ایک اہم اور عظیم عبادت ہے، اس لیے اس کا ذکر کیا کہ حج کے ایام جاننے کا بھی یہ چاند ذریعہ ہے، اور ساتھ ہی ساتھ یہ لوگوں کے لیے کیلنڈر ہے کہ اگر آپ نے کسی کو قرض دیا، بھائی اتنا روپیہ میں قرضے میں یعنی آپ سے لے رہا ہوں، آپ نے قرض دیا تو آپ نے ایک مدت متعین کر دی کہ بھائی فلاں تاریخ یا چھ مہینہ، تین مہینہ، دو مہینہ، ایک مہینے میں آپ مجھے واپس کر دینا، تو کہتے ہیں یہاں بھی چاند کی تاریخ کا اعتبار کیا جائے، چاند کے اعتبار سے کہ اتنے دن یا اتنے مہینے. آج کل تو ہم نے جو ہے
शमसी महीने यानी जो सूरज के महीने हैं उसी पर एतबार किया हुआ है। हमको जनवरी फरवरी तो याद होते हैं, मुहर्रम सफर और जो इस्लामी महीने हैं वो याद नहीं होते। तो ये जो है अल्लाह तबारक व तआला ने लोगों के लिए भी कि लोग यानी कि अपने कारोबार में भी इस तारीख का इस्तेमाल करें। भाई सूरज तो रोज़ाना तुलू होता है, रोज़ाना डूबता है, रोज़ाना जैसा होता है वैसे का वैसा ही होता है। आप सूरज को देख कर नहीं कह सकते कि महीने का इब्तदाई हिस्सा है कि दरमियान का हिस्सा है कि लास्ट का हिस्सा, ये नहीं कह सकते। लेकिन चांद को देख कर कह सकते हैं कि महीने का स्टार्ट है या बीच का हिस्सा है या इसका एंडिंग चल रहा है, ये हम चांद को देख कर कह सकते हैं। तो सूरज में तो, और फिर ये कि सूरज की जो यानी रफ्तार है या सूरज का जो निकलना और गुरुब होना है रोज़ाना डेली होता है, रोज़ाना होता है। तो अब 30 दिन और 31 दिन एक जगह 30 दिन, बीच में दो महीने मुसलसल 31 दिन, ये किसने बनाए, ये किसने बनाए? और फिर इसकी सेटिंग के लिए यानी पूरे साल की सेटिंग के लिए हमको हर 4 साल में यानी सूरज की चाल के अतबार से हर साल में हमको यानी 4 साल में जो है हर 4 साल में हमको फरवरी को हमें 29 करना पड़ता है। वो 28 का चलता रहता है यहाँ तक कि जब 4 साल होते हैं उसे लीप ईयर कहते हैं, तो वहाँ हम फरवरी 29 का करते हैं। 29 क्यों? ताकि इसकी गिनती पूरी हो, ये साल की जो एक सूरज की जो चाल है वो पूरी हो सके। इसी तरह जो गैर मुस्लिमों का कैलेंडर है उसमें तो बाकायदा उनको एक महीना बढ़ाना पड़ता है, 12 की जगह 13 महीने करने पड़ते हैं, तब जाकर उनका साल सेट होता है। इस्लामी महीनों में और चांद की तारीखों में ये मसला नहीं है कि कहीं पर कुछ सेटिंग करनी पड़े, बल्कि हमारा साल 12 महीने ख़त्म, साल ख़त्म, 12 महीने हुए साल मुकम्मल हो गया। और ये चांद की तारीखों पर चलते हैं, 29 का चांद हो गया तो ठीक, नहीं हुआ तो 30 के आगे नहीं बढ़ता है, हमारा महीना 30 से आगे नहीं बढ़ता। फिर इसी तरह औरत को इद्दत गुजारनी है, औरत अगर तलाक हो गई या उसका शौहर मर गया, जो इद्दत में बैठेगी वो भी चांद की तारीखों से, अंग्रेजी तारीख से नहीं, चांद की तारीख से वो अपनी इद्दत गुजारेगी, अपने महीने गुजारेगी। अब अगर यानी चांद के एतबार से उसके जो भी अय्याम है, 4 महीना 10 दिन इद्दत गुजारनी है, जिसका शौहर मर गया उस औरत को 4 महीना 10 दिन इद्दत में बैठना है। तो ये 4 महीना 10 दिन वो चांद की तारीख से गिनेगी, अंग्रेजी तारीख से नहीं गिनेगी। यानी अंग्रेजी महीने तो 31 30 31 30 होंगे, लेकिन उर्दू 29 29 30 या 30 30 29 ऐसा यानी कुछ भी हो सकता है, 29 30 29 ये कोई भी सूरत हो सकती है, तो या 2 29 के 2 30 के यानी इस तरह से कोई एक सूरत होगी। तो बहरहाल उस एतबार से ये तारीख है, गिनकर उसे अपनी इद्दत गुजारनी होगी। तो अल्लाह तबारक अल्लाह तबारक तआला ने चांद के बारे में जब सवाल हुआ, अब देखें यहाँ इस सवाल में सहाबा इकराम की मनकबत भी है और रसूलुल्लाह की नात भी है, सरकार की मनकबत भी, सहाबा की मनकबत भी है और सरकार की नात भी है इस आयत में। क्या है मनकबत? ये कि उन सहाबी ने सवाल किया तो उनका जिक्र, यस अरुणा कानी लहिल्ला, ये आपसे चांद के बारे में पूछते, कौन पूछता है? तो हमें पता चला वो मौस इब्ने जबल थे, उनके साथ एक और सहाबी थे, तो पता ये सहाबी की यानी मनकबत हो गई, उनकी तारीफ हो गई, कुरान में उनकी तारीफ बयान की कि ये आपसे चांद के बारे में पूछते, बड़ा अहम सवाल किया इन दोनों ने। तो इनका इन सहाबा का एहसान है हम पर कि उन्होंने पूछा और हमको जानने को मिल गया, उन्होंने पूछा और हमें जानने को, उन्होंने पूछा ना होता ये आयत आती नहीं, हमें जानने को मिलता ही। तो ये कि उन यानी उन सहाबा इकराम का हम पर एहसान कि उन्होंने पूछा और हमें जानने, ये उनकी मनकबत हो गई कि कयामत तक जब भी आयत मुबारक तिलावत होती रहेगी तब तक वो मुआज़ इब्ने जबल और दूसरे सहाबी उनका जिक्र होता रहेगा कि हाँ इन्होंने पूछा था, इन दोनों ने पूछा था और ये जो है इनके सवाल पर ये आयत मुबारक नाजिल हुई। अच्छा इनके जो सवाल करने का मकसद था, वो मकसद तो यानी जो सवाल का असल पस मंजर था, जो मैन यानी क्वेश्चन था वो ये था कि कैसे ऐसा होता है, पहले बारीक फिर थोड़ा मोटा होते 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 पूरा हो जाता है फिर वापस घटते हैं, ये कैसे होता है? उन्हें उसका जवाब नहीं दिया गया कि ऐसा कैसे होता है, ये नहीं बताया गया कि भाई ये चांद जो है वो सूरज से रोशनी लेता है, चांद जो है वो सूरज से रोशनी लेता है और सूरज की रोशनी इसके जितने हिस्से पर पड़ती है, कभी सूरज से चांद करीब होता है, कभी कुल यानी पूरी रोशनी पड़ती है, कभी कम पड़ती है, कभी उसकी आड़ में दुनिया यानी ज़मीन होती है, और कभी यानी उस पर जितने हिस्से में रोशनी पड़ती है उतना ही चांद दुनिया वालों को नजर आता है। चांद तो पूरा है, ऐसा नहीं कि चांद इतना पतला हो जाता है, नाखून जितना पतला हो जाता है ऐसा नहीं, चांद तो जितना उसकी साइज़ है वो उतना ही हमेशा रहता है,
लेकिन हमें दुनिया में से, जमीन से अगर आप चांद के ऊपर चले जाएं या आसमान में चले जाएं, तो आपको रोजाना चांद नजर आएगा, 28 को भी नजर आएगा, है ना, 29 को तो नजर आएगा, लेकिन 27, 28 को भी नजर आएगा। लेकिन सवाल वहां जाकर देखने का नहीं, इसलिए कि चांद जो है वो फना या मिटना या खत्म होना ऐसा नहीं है। चांद जैसा है, जिस साइज का है, वैसा ही रहता है। फर्क ये होता है कि सूरज की रोशनी जितनी उस पर पड़ती है और हम तक पहुंचती है, वो उतना चांद हम, यानी हमें चमकता नजर आता है। बाकी चांद का हिस्सा तो मौजूद है लेकिन छुप गया, हमें नजर नहीं आता। होता तो है, हमें नजर नहीं आता। तो बहरहाल ये जो है, ये जवाब नहीं दिया गया कि ऐसा क्यों होता है, बल्कि जवाब ये दिया कि इस घटने बढ़ने का फायदा क्या है। जो तेरे काम की बात है वो जवाब सुन, क्यों ऐसा होता है वो तेरे काम का, यानी काम का मसला नहीं, वो काम की बात नहीं है। तेरे काम की बात ये कि ऐसा क्यों होता है, क्यों, उसका फायदा क्या। कहते इसका फायदा ये है ताकि तुम उसे अपना कैलेंडर बना सको, तुम उससे अपनी जंतरी बना सको, तुम उसके जरिए से अपनी दिन, अपने अपनी तारीख, अपने दिन और अपने सालों को गिन सको, अपनी गिनतियों को गिन सको, और इसी के जरिए तुम रमजान को जान सकते हो, इसी के जरिए यौम अरफा को जान सकते हो, हज के अय्याम को जान सकते हो, कुर्बानी, ईद उल फित्र और जितने भी दिन हैं, यहाँ तक कि यही चांद है कि जिसने हमें 11वीं दी और 12वीं दी, है ना। तभी तो हम 11वीं भी मनाते हैं 11 चांद को, 12वीं मनाते हैं 12 चांद को, ये 11वीं 12वीं इसी चांद के मसले पर, सब कुछ इसी पर डिपेंड है। तो बहरहाल तो अल्लाह तबारक व तआला, ये सवाल सरकार से हुआ था, तो एक ये सहाबा की बनकबत हो गई और नात सरकार की नात यूं हुई कि अल्लाह तबारक, यानी सवाल सरकार से हुआ, जवाब अल्लाह ने अता फरमाया। ए महबूब, सवाल तुमसे होगा, जवाब मेरा होगा, जवाब मैं दूंगा, लेकिन जवाब मैं डायरेक्ट नहीं दूंगा। ये डायरेक्ट ये नहीं फरमाया कि ही अमावाकितुल लिन्नास वल हज, कुल ही अमावाकितुल, ए महबूब आप कह दे, मैं नहीं कह रहा इनसे, आप कहो, जवाब मेरा है, लेकिन कहो आप कि चूंकि सवाल आपसे हुआ है, आपसे सवाल हुआ, तो आप ही कह दीजिए कि ये इसका ये जवाब है कि ये लोगों के लिए कैलेंडर है और मवाकित और हज है, हज के लिए मवाकित है, वक्त जानने का आला और मशीन है। अब एक ये मसला, एक दूसरा यानी उसका टुकड़ा, इसी आयत का दूसरा टुकड़ा वो ये कि वलैसल बिर्रु बिअन तअतुल बुयूत मिन ज़ुहूरिहा वलकिन्नल बिर्र मन इत्तका, नेकी ये नहीं है कि तुम अपने घरों में पीछे से आओ, नेकी का काम ये नहीं है कि तुम अपने घरों में पीछे से आओ, बल्कि वलकिन्नल बिर्र मन इत्तका, लेकिन नेकी तो ये है कि तुम अल्लाह से डरो, अल्लाह का तकवा हासिल करो, वअतुल बुयूत मिन अबवाबिहा, और घरों में दरवाजों ही से आओ, घरों में दरवाजों ही से आओ, वत्तकुल्लाह लअल्लकुम तुफ्लिहून, और अल्लाह से डरते रहो ताकि तुम कामयाब हो जाओ। ये एक, यानी एक दूसरा मसला है और ये दूसरा वाक्य, इसका शान नुज़ूल ये है कि जब हज का, चूंकि ऊपर हज का जिक्र हुआ कि चांद जो है वो हज के जानने का था, जब हज की बात आ गई तो अल्लाह ने फरमाया एक मसला और बयान हो जाए, एक और मसला बयान हो जाए, ताकि लोग जो लोगों के दरमियान जो एक गलत रस्म वाक़ हो गई है उसे मिटाना मकसद है, उसे ख़त्म करना मकसद है, एक गलत रिवाज को। और देखिए अल्लाह तबारक व तआला ने इस आयत मुबारका में उस गलत रिवाज का को मिटाकर हमें भी ये तालीम दी कि अगर कोई इस तरह का गलत रिवाज तुम्हारे अंदर भी आ जाए तो तुम भी उसे ख़त्म करो, ऐसे गलत रिवाज न दाखिल करो जिसका कोई मकसद ना हो, अबस हो, फालतू और बेकार के काम हो, ऐसे कामों से परहेज करो। ये यानी ऐसे लोगों, यानी कि कुफार मक्का के ताल्लुक से यातुल बरका नाज़िमी रब फरमाता है नेकी ये नहीं कि तुम अपने घरों के पीछे से आओ, यानी जैसे अभी हमारी मस्जिद है, समझो ये घर है, ये घर है और दरवाज़ा ये है, ये दरवाज़ा है, ये हमारे पीछे का हिस्सा है, ये बैक साइड है। अब कुफार कुरैश कर, यानी कुफार मक्का जो है वो ये करते थे, अरब में ये दस्तूर था कि अगर एहराम बांध लिया, यानी हज का समान आया, हज की तारीखें आई, ज़िलहज्जा शुरू हुआ, अब हज के अय्याम में जब एहराम बांध लिया तो अब घर के दरवाजे से आते जाते नहीं थे, रोजाना डेली तो घर के दरवाजे से आना जाना होता था, लेकिन जब हज का एहराम बांध लिया तो अब घर के दरवाजे से आना जाना बंद, अब पीछे सुराख करते थे, पीछे से दीवार तोड़ देते थे, इतनी दीवार यानी इसमें शगाफ कर दिया, इतना सा यानी बखोला तोड़ दिया, और तोड़कर अब वहाँ से आते जाते थे, वहाँ से आना जाना होता था। और अगर कोई एक यानी चार कबीले ऐसे थे जो घर के दरवाजे से आ जा सकते थे, एहराम बांध कर घर के दरवाजे से आना जाना सिर्फ चार कबीलों के लिए, चार कबीले के लोगों के लिए इजाज़त थी। वो चार कबीले, एक कबीले कुरैश,
जिससे सरकार का ताल्लुक है। तो एक कबीले कुरैश था, एक कबीले बनु आमिर, आमिर यानी कबीला था, एक कबीले बनु खुजा, और चौथा जो है कबीले बनु सकीफ। ये चार कबीले ऐसे थे जिनको इजाजत थी, यानी जिनके लिए छूट थी। जैसे आपने देखा होगा कि बहुत से ब्राह्मणों के यहाँ पहले के, अब भी है बहुत सी जगहों पर, पहले ऐसा होगा ब्राह्मण ये काम कर सकते हैं, ब्राह्मण इन मंदिरों में जा सकते हैं, वो कुछ इस तरह की यानी कौम या जिसे नीच यानी सबसे कम कमजोर कौम समझा जाता था, तो उनके लिए वो यानी दाखिला ममनू था उनकी ज़मीनों में। यहाँ तक आपने अभी मैंने यानी चंद दिन पहले ही शायद ये अभी महाराष्ट्र पुणे वगैरह में मसला चल भी रहा है उसका, तो उसी के ताल्लुक से मैंने न्यूज़पेपर में उसकी हिस्ट्री भी पढ़ी, तो मुझे पता चला कि यानी एक कानून था, एक यानी उस दौर में पुराने ज़माने में कुछ सालों पहले का ये कानून था, 200 साल पहले कि ये जो है यानी जितने इस तरह की कौम थे यानी दलित जितने थे, दलित जिसे आजकल दलित कहते हैं, ये जो दलित थे उनका हाल ये था कि वो एक तो ये कि उनकी ज़मीनों में आ नहीं सकते, इनके मंदिरों में आ नहीं सकते, और अगर वो शहरों में दाखिल होते, नगर में दाखिल होते, शहर में दाखिल होते, तो अपने पीछे जो है उनको एक दरख्त की डाली बांध कर चलना पड़ता था, दरख्त की डाली, क्यों, ताकि वो जिन जहाँ जहाँ पैर रखे दरख्त की डाली उसके ऊपर से गुजरे तो वो जगह उनके कदमों के निशान मिट जाए, वो जगह पाक हो जाए। इनके पैर रखने से नापाक हो गई तो दरख्त की डाली उसके ऊपर से गुजरे तो वो निशान मिट जाए तो फिर पाक हो गई। ये उनके कुओं से पानी पी नहीं सकते थे, ले नहीं सकते, अरे कुआं तो बहुत दूर की बात है, चलो समझे कि कुआं एक प्राइवेट चीज़ हो सकती है, और लेकिन जो यानी नदी और तालाब होते थे, ये हमारे नदी और तालाब है, तुमको इसमें पानी भी नहीं पीना, वो बेचारा यानी प्यास के मारे मर जाए लेकिन पानी नहीं पी सकते थे, ये हाल था। और थूकने यानी हमारी ज़मीन पर थूकना भी नहीं, तेरा गंदा थूक इस पर गिरना नहीं चाहिए, तो गले में जो है ना बर्तन लटका कर चलना पड़ता था कि जब भी थूकना हो तो बर्तन में थूक लो, ये गले में लटका कर, अगर इनके शहर में दाखिल हुए हो तो। ये भी मैंने यानी एक हफ्ते ही के अंदर अंदर ये न्यूज़ यानी मैंने पढ़ी तो मुझे ये पता चला कि ऐसा यानी हुआ कर, हालांकि ये पता है कि ये यानी ऊँच नीच और भेदभाव चलते हैं, पहले से चलते आए, लेकिन यानी इस तरह के हालात थे ये मुझे अभी पता चला। बहरहाल तो ये चार कबीले ऐसे थे कि जिनके यानी ये जो बड़े आला मुअज्जज़ समझा क्या था, ये घर से घर के दरवाजे से आ जा सकते हैं, इनके अलावा किसी के लिए घर के दरवाजे से अहराम बांध कर आना जाना जायज़ नहीं। अब आना है तो घर के पीछे से आना है, दीवार तोड़कर घर के पीछे से, अगर कोई इन चार कबीलों के अलावा अगर कोई दरवाजे से आया या गया घर के, तो समझ जाओ कि वो फाजिर है यानी गुनहगार है, वो यानी फाजिर है, जब हम कहते हैं ये तो फासिक है, ये तो फाजिर है, तो कहते हैं वो फाजिर यानी गुनहगार शुमार किया जाता कि ये गुनहगार है, क्यों, इसलिए कि इसने जो है वो घर के दरवाजे से आया गया यानी उन चार कबीलों के अलावा के लिए। तो अल्लाह तबारक व तआला को ये रस्म और ये आदत मिटानी थी, रिवाज मिटाना था, अल्लाह तआला फरमाता कि ये फालतू का काम, ये पीछे से आना ये फालतू का। हुआ ये कि अल्लाह ये आयत मुबारका नाजिल होने का यानी जो शान नुज़ूल है वो ये कि एक दिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके साथ एक अंसारी सहाबी, अंसारी अंसार हैं तो जाहिर सी बात है ना कुरैश से हैं, ना खुजान से हैं, ना बनु आमिर से हैं, और ना ही सकीफ से हैं, अंसार हैं मदीने के, और ये अंसार सब किसान लोग हैं, किसान हैं ना, आजकल हम जिन्हें किसान कहते हैं तो ये किसान थे अंसार। तो एक अंसारी साहबी हज़रत रुफा ये सरकार के साथ यानी अहराम बांधा हुआ था और सरकार के साथ घर के दरवाजे से बाहर निकले। जब घर के दरवाजे से बाहर निकले तो कुछ लोगों ने एतराज़ किया कि रुफा तो फाजिर, यानी उन्होंने कहा कि रुफा तो फाजिर हो गया, क्यों फाजिर हो गया, कहते इसलिए कि रुफा घर के दरवाजे, ये तो यानी है नहीं, ऐसा कुछ है नहीं कुरैश, ऐसा कुछ भी नहीं है, चारों कबीलों में से कोई नहीं, ये तो अंसारी है, तो फिर ये दरवाजे से क्यों निकला। सरकार ने कहा तू तो कुरैशी नहीं है, तू क्यों मेरे, मैं तो कुरैशी हूँ, मैं निकला, तू क्यों निकला। अल्लाह ने आयत मुबारका नाज़िल फरमाई कि वलैसा बिर्रु बिअन तअतुल बुयूता मिन ज़ुहूरिहा, ये नेकी ये नहीं है कि तुम घर के पीछे से आओ और घर के पीछे से जाओ, नहीं, तुम अपने घर के दरवाजे ही से आओ, घर के दरवाजे ही से जाओ, घर के दरवाजों से बचना ये नेकी नहीं है, गुनाहों से बचना, अल्लाह से डरना ये नेकी है, ये नेकी का काम है कि अल्लाह यानी गुनाहों से बचो, घर के दरवाजों से बचना ये कोई नेकी नहीं, बल्कि अल्लाह ने जिन चीज़ों को मना फरमा दिया जो गुनाह के काम है उनसे बचना ये नेकी है। तो उसी को रब ने फरमाया वला किन्नल बिर्र मन इत्तका, लेकिन नेकी तो ये है कि जो शख्स अल्लाह से डरे, अल्लाह से डरना ये नेकी। वअतुल बुयूत मिन अबवाबिहा,
फिर आपने फरमाया अब तुम अपने घर के दरवाजों ही से आओ जाओ, घर के दरवाजों ही से आओ। अल्लाह ने अब यहाँ बाज़ उलमा फरमाते कि वजूब के लिए यानी वाजिब है, तुम पर जरूरी है कि घर के दरवाजों से आओ। बाज़ उलमा ने कहा कि भाई ये मुबाह यानी तुम्हारी इबादत का हुक्म है कि मुबाह है, तुम आओ जाओ, अच्छी बात यह कि आओ जाओ, वाजिब नहीं। लेकिन बाज़ उलमा फरमाते हो सकता है उस वक्त चूंकि उस आदत को तोड़ना मकसद था तो जरूरी करार दे दिया हो, वाजिब करार दे दिया हो कि अभी जरूरी है कि तुम यहीं से दरवाजों यहीं से आओ जाओ, जब ये खत्म हो जाएगा तो फिर आजादी है, अच्छा हो तो दरवाजे से आओ जाओ चाहे दीवारें तोड़कर आओ जाओ, हमको क्या लेना देना ये। लेकिन नेकी समझकर तुम ऐसा काम करो, तुम ऐसे ही दीवारें तोड़कर निकलो तो हमको कोई लेना देना नहीं, लेकिन नेकी समझकर ये काम करो तो फिर लेना देना। अब इस पर एक एतराज, एक सवाल, आजकल के जो कुछ लोग हैं देवबंदी वहाबी जिस इस टाइप के लोग जो हैं उनका ये एतराज है कि देखे देखे ये एक यानी नेकी समझकर ये यानी काम कर रहे थे तो अल्लाह ने इनका रद्द किया, तो ऐसे ही तुम भी खत्म खाजगा करते हो, मिलाद मनाते हो, ये सब भी सवाब का काम समझकर करते हो, सलाम पढ़ते हो सवाब का काम समझकर ये सब काम करते हो, तो ये भी जो है गलत काम है, ये भी गलत काम। जैसे कुफार मक्का ने दरवाजा तो यानी वो काम किया वो गलत था और अल्लाह ने मना फरमाया, वैसे तुम भी ये सब काम करते हो, कुरान हदीस में इसका जिक्र नहीं है तो ये भी मना है, ये भी मना और ये भी तुम गलत करते हो। तो उसका जवाब ये देते हैं कि घर की दीवार तोड़कर आना जाना ये एक फालतू काम था, ये एक फालतू काम था और फालतू काम को नेकी समझो, फालतू काम को नेकी समझो। मिसाल के तौर पर आप जो है जब भी यानी आए जाए तो आप यूँ समझो कि मैं जब भी मस्जिद के करीब से गुजरूँ और मस्जिद की तरफ यूँ चेहरा करके गुजरूँ तो मुझे सवाब मिलेगा, या मिसाल के तौर पर मैं अपने साथ जो है हमेशा चादर लेकर चलूँ या अपने साथ जो है कोई भी ऐसी चीज़, कोई भी फालतू का काम है ना कि अपने हाथ में मिसाल के तौर पर वो देखिए एक बात याद आई तो बता दूँ, जैसे कि शादी होती है ना शादी तो जब हल्दी लगती है तो दूल्हे के हाथ में छुरी पकड़ाते हैं या कोई भी लोहे की चीज़ पकड़ाते हैं, ये फालतू काम है, इससे कोई फ़ायदा या नुकसान नहीं है। लेकिन एक घर के बूढ़े और जो होते हैं वो ऐसा काम करवा देंगे पकड़, अच्छा फिर दूसरा है कि मंडप से बाहर नहीं निकलना, हल्दी लग गई, पहले तो निकल सकते थे लेकिन जब हल्दी लग गई, अब हल्दी लगने के बाद ये घर के मंडप से बाहर नहीं जाना, बाहर आउट यानी नहीं हो सकता, बस अब अंदर ही अंदर रहना, ये सारी पाबंदियाँ हम पर यानी शादी के वक्त आयद कर दी जाती हैं। हालांकि ये सब फालतू, ये फालतू काम है, अब चलो फालतू ही सही लेकिन अगर करते ही है, फालतू ही काम है करते ही हैं, लेकिन ना सवाब है ना गुनाह, ना सवाब है ना, लेकिन कोई इसी काम को यूँ समझे कि नहीं वो हाथ में अगर छुरी रखेगा ना तो सवाब मिलेगा, ये इबादत का काम है, तो अब ये मना किया जाएगा कि नहीं ये गलत बात है, ये गलत बात है। दूसरा ये कि इस तरह के यानी जो भी काम जो फालतू और बेकार के अबस काम है अगर वो काम इबादत समझकर करेगा तो हम उसे गलत कहेंगे। एक बंदा यानी अपनी कुर्सी रोज़ाना घर से ले आता है, मस्जिद में बैठकर नमाज पढ़ता है कुर्सी पर बैठकर, फिर अपनी कुर्सी घर ले जाता है, फिर रोज़ाना 5 टाइम कुर्सियाँ लाता है और उससे वो समझता है कि ये बहुत बड़ी इबादत है कि मैं मस्जिद में रखी हुई कुर्सी इस्तेमाल ना करूँ अपने घर से लेकर आऊँ, ये बहुत बड़ी इबादत है, तो कहते ये इससे रोका जाएगा, भाई गलत फालतू है, फालतू का काम है, इस पर ये कोई सवाब का काम नहीं, ये सवाब का काम नहीं है। तो कहते हैं कि वो फालतू काम था इसके लिए रोका गया, और वो भी गौर करने की बात है कि अल्लाह ने यही फरमाया कि हराम है, ये शिर्क है, ये बिदअत, ऐसा कुछ नहीं फरमाया, अल्लाह ने कहा कि अबस है, बेकार का है, बेकार काम है, करने से कोई फायदा नहीं, यानी अल्लाह ने सिर्फ इतना फरमाया ये काम नेकी का नहीं है, नेकी का काम ये कि अल्लाह के यानी अल्लाह से डरो, गुनाहों से बचो, अल्लाह से डरो, ये नेकी का काम नहीं, बस इतना ही, यानी करोगे तो उस पर कोई नेकी नहीं मिलेगी ये बताया। लेकिन हम खत्म ख्वाजगा करें, चाहे हम कसीदे गौसिया पढ़ें, चाहे हम मिलाद पढ़ें, चाहे 11वीं मनाएं, चाहे 12वीं, जो ये सारे जितने काम हैं, अब इसमें देखना ये कि ये सब फालतू काम है, देखना और गौर करने की बात ये कि क्या ये सब फालतू काम है। हमने खत्म ख्वाजगा किया तो उसमें यासीन पढ़ी, अल्लाह सुभान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह जो भी है, कुल अल्लाह की सूरत इतनी बार पढ़ी, ये इतनी बार आया, तुम कुर्सी इतनी बार पढ़ी, मिसाल के तौर पर, तो ये सब फालतू काम, ये फालतू काम है भाई, ये तो सब सवाब के काम थे, ये तो नेकी के काम थे, तो फिर ये अबस काम नहीं हुआ, यह बस काम और फालतू का काम नहीं है। इसी तरह हमने मिलाद मनाया तो क्या किया, कुरान की आयतों की तिलावत की, हमने तकरीर की तो तकरीर में अल्लाह के रसूल की के अफसाफ बयान किए, अल्लाह के रसूल की सीरत बयान की और अल्लाह के रसूल आपके सहाबा और बुजुर्गान दीन के हालात वाकयात बयान किए, तो
قرآن نے بھی بیان کیے، قرآن نے دیکھو کافروں کے بھی واقعات بیان کیے، قرآن میں کافر ابو لہب کا ذکر ہے، تم نام لو ابو لہب قرآن میں، تبت یدا ابی لہب، تو ابو لہب کہا اور آپ کو 50 نیکیاں ملی، او اللہ کے دشمن کا نام لو اور اللہ 50 نیکیاں عطا کر دیتا ہے، کیوں؟ اس لیے کہ قرآن پڑھنا ثواب ہے، ہر حرف پر آپ کو 10 نیکی ملتی ہے، ابو لہب 5 حرف ہیں، 6 حرف ہیں، 60 نیکیاں مل گئی، 60 نیکیاں مل گئی، دشمن کا نام لے گئے، اور ایسے بہت سے واقعات اللہ نے کفار کے واقعات بیان کیے، بنو اسرائیل کے واقعات بیان کیے، تو کیوں بیان کیے؟ ایسے قصے کہانی ٹائم پاس کرنے کے لیے نہیں، تاکہ آپ اس سے عبرت حاصل کریں، تو رسول کی سیرت، صحابہ کی سیرت کیوں بیان کی جاتی ہے؟ تاکہ تم بھی ان سے عبرت حاصل کرو، تم ان کے راستے پر چل سکو، تو یہ بھی ثواب کا کام، یہ بھی ثواب کا کام، نعت پڑھی تو نعت سرکار پڑھنا، خود سرکار یعنی پڑھوانا سرکار کی سنت، اور پڑھنا حسان بن ثابت کی سنت، عبداللہ ابن رواحہ کی سنت ہے، یہ صحابہ کی سنت ہے، نعتیں پڑھنا انصار کی بچیوں کی سنت ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو ایک دن معوض کی بیٹی کا نکاح تھا، معوض ابن افرا جنہوں نے ابو جہل کو قتل کیا، ابو جہل کو دو لوگوں نے قتل کیا، ایک معاذ اور ایک معوض، معاذ اور معوض دونوں افرا کے بیٹے تھے، افرا ماں کا نام ہے، ان کے باپ کا نام حارث تھا لیکن مشہور ماں کے نام کے ساتھ ہے، معاذ اور معوض ابن افرا دونوں افرا کے بیٹے، تو ان دونوں نے جو ہے نا دونوں عبد الرحمن، بخاری شریف کی روایت ہے، بخاری شریف کی روایت ہے کہ حضرت عبد الرحمن جو ہے، حضرت عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ عنہ، وہ فرماتے ہیں کہ میں جنگ بدر میں، پہلی جنگ اسلام کی عظیم اور پہلی جنگ، کہتے ہیں میں جنگ بدر میں صف میں کھڑا تھا، میں نے ادھر نظر دوڑائی پھر ادھر نظر دوڑائی، دونوں طرف دو نوجوان بچے کھڑے تھے، ایسا ہی کوئی ہٹا کٹا بالکل ایک دم عمر والا، یعنی جیسے کہ ابھی یعنی یہ ہوں یا وہ ہوں، ایسے بڑے لوگ کھڑے ہوں تو کہتے ہیں تھوڑی ہمت بنتی ہے، تھوڑی ہمت بنتی، یہ ایسے لوگ یعنی کھڑے تھے، جوان جوان لوگ، بچے ٹائپ کے لوگ کھڑے تھے، اب بچے سے مراد اتنے بھی چھوٹے بچے، بعض میں آپ کو ایک بات بتاؤں، بہت سے مقررین نے، تقریر کرنے والوں نے ان واقعات میں یعنی وہ اس طرح بیان کرتے ہیں کہ دو ننھے ننھے بچے تھے، چھوٹی چھوٹی تلواریں لے کر آئے اور پوچھا کہ چچا جان بتاؤ ابو جہل کون سا ہے، کہا تم کیا کرو گے، کہا کہ ہم نے سنا ہے کہ وہ سرکار کو گالیاں دیتا ہے، ہم اسے جو ہے قتل کر دیں وغیرہ، وہ اتنے چھوٹے بچے نہیں تھے، وہ جنگ بدر میں شہید ہو گئے اور ان کی بیٹی کا اس کے بعد نکاح ہو رہا ہے، اتنے چھوٹے بچے نہیں تھے کہ ننھی ننھی تلوار لے کر آئے ہوں، یہ نہیں، مطلب یہ کہ 18-19 سال کے بچے تھے، 17-18 سال کے بچے رہے ہوں گے، 16-17 سال کی عمر رہی ہو، یعنی ایسے نوجوان بچے تھے، جوان بچے تھے، اب یہ جوان بچے تھے، عبدالرحمن ابن عوف کہتے ہیں میں نے ادھر دیکھا ادھر دیکھا، تو میں نے دل میں سوچا کہ یہ کفار مکہ جب حملہ کریں گے نا تو میرے پر ٹوٹ پڑیں گے، مجھ پر اور مجھے بچانے والے بھی کوئی نہیں، کہ دونوں یعنی وہ سمجھیں گے کہ یہ حصہ کمزور ہے، کہ دونوں نوجوان ہیں، انہیں جنگ کا زیادہ تجربہ بھی نہیں ہے، تو یہ ایک کمزور حصہ ہے، تو زیادہ تر ان کا زور میری طرف رہے گا، ادھر رہے گا تاکہ ادھر سے صف کو توڑ کر آگے بڑھ سکے، اور اگر یعنی جنگ ہوئی تو یعنی اگر کوئی مضبوط لوگ ہوتے اور تجربہ کار لوگ ہوتے تو میری ہیلپ کر سکتے تھے، یہ دونوں کیا کریں گے، میں تو پھنس گیا دونوں کے بیچ میں، کہتے یہی میں سوچ رہا تھا کہ اچانک ادھر والے نے پوچھا دھیرے سے کان میں، تاکہ ادھر والا جوان جو ہے سن نہ سکے، ایسے دھیرے سے کان میں پوچھا چچا یہ بتاؤ ابو جہل کون ہے اس میں سے، ابو جہل کون ہے، میں نے کہا کیا کرے گا تو، تو کیا کرے، کہا کہ یہ قسم کھائیے کہ یا تو خود قتل ہو جاؤں گا یا اسے قتل کروں گا، قسم کھائیے، تو میں تو دیکھ کر خوش ہو گیا کہ ایسا جذبہ، تو اتنے میں تو اس نے پوچھا چچا اس نے بولا، میں نے کہا بول، اس نے بھی دھیرے سے اتنے دھیرے سے پوچھا تاکہ وہ نہ سن لے، میرے بات ادھر والا نہ سن لے، پوچھا کہ ابو جہل کون ہے اس میں، کہا کہ کیا کرے گا، کہا قسم کھائیے یا تو قتل کروں گا یا قتل ہو جاؤں گا، کہتے اب مجھے بڑی خوشی ہو رہی تھی، سینہ پھول گیا تھا، اور میں سوچ رہا تھا کہ ان کی بجائے کوئی اور ہوتا تو اتنی خوشی نہیں ہوتی جتنی ان کے ہونے سے خوشی ہو رہی ہے، میں نے کہتے میں نے یوں اشارہ کیا، میں نے دونوں کو میں نے ابھی انگلی یوں کی نا تو دونوں وہاں پہنچے، باس کی طرح پہنچے ہوئے تھے، میری انگلی اٹھی ابو جہل کی طرف، تب تک تو یہ دونوں وہاں پہنچ گئے، پہنچ کر حملہ کر دیا اور اسے وہیں پر گرا بھی دیا ابو جہل کو دونوں نے، تو کہتے ہیں کہ
ये जो है आखिर में यानी थोड़ी सी सांस बाकी थी, अब्दुल्ला इब्ने मसूद ने सीने पर पैर रख कर उड़ा दी उसकी गर्दन। लेकिन बहरहाल ये जो है इन दोनों बच्चों ने इसे मार गिराया और फिर उसके बाद हज़रत मुआज का बाजू भी कट गया, दोनों शहीद भी हुए। तो कहने का मकसद ये कि इनकी बात तो ये चल रही थी कि इनकी बेटी हज़रत मुआविज की बेटी, उनका निकाह, उनका नाम था रुबैये, रुबैये, तो ये रुबैये जो थी उनकी उनकी शादी हुई और शब सुफाफ के बाद यानी रात के बाद जो सुबह हुई तो वहाँ सरकार तशरीफ़ ले गए उनके पास और उनके बिस्तर पर जाकर बैठे। तो जब सरकार वहाँ बैठे तो बच्चियाँ जो है ना वो नात पढ़ रही थी, नात पढ़े मतलब कसीदे पढ़ रही थी। किसके कसीदे? कि इनके वालिद ये रुपये जो है उनके वालिद हज़रत मुआविज जंगे बद्र में शहीद हुए थे, तो उनकी तारीफ में कसीदे पढ़ रही थी और जंगे बद्र में दिगर जितने लोग शहीद हुए थे उनके कसीदे पढ़ रही थी, उनकी तारीफ में कसाइद पढ़ रही थी। सरकार आकर बैठे तो बच्चियों ने कसीदा बदल डाला, चेंज कर डाला, यानी पढ़ते पढ़ते अशार चेंज किए और कहने लगी हम में यानी अरब अरबी में वो अशार पढ़ने लगी कि फिना नबी यालम माफिल, यानी मतलब ये था कि हम में एक ऐसा नबी मौजूद है जो आइंदा कल क्या होने वाला है उसकी खबर देता है। सरकार के सामने इतना सरकार ने फरमाया रहने दो रहने दो, जो पढ़ रही थी वही पढ़ो, ये सरकार की आजीजी थी। मिसाल के तौर पर मैं अचानक आया और आप जो कुछ और बयान कर रहे थे, कुछ और यानी पढ़ रहे थे और आपने मेरी शान में बयान करना शुरू कर दिया, मेरी शान में कुछ मनकबत पढ़ना शुरू कर दिया, मैंने कहा रहने दो, जो आपको पहले पढ़े तो सही वही पढ़ते रहो, वही पढ़ो। तो ये नहीं कि मैं वैसा नहीं हूं, मैं हूं ऐसा, लेकिन लेकिन कहने का मकसद ये कि जो तुम पढ़ रही थी वही भाई शादी का मौका है और जिसकी शादी हुई है उसके वालिद के जिक्र चल रहा है वो अच्छा जिक्र था, वही करते रहो, मेरी तारीफ़ तो कयामत तक होती रहेगी, कयामत तक होती रहेगी, वो तो होती रहेगी, तुम अभी वही कसीदा पढ़ो जो पहले पढ़ रही थी उन्हीं का जिक्र करो, ये मकसद था। लेकिन ये कहते देखा देखा सरकार ने मना कर दिया कि मत पढ़ो, मैं गैब नहीं जानता। सरकार ने ये नहीं कहा कि मैं गैब नहीं जानता, सरकार ने कहा वही पढ़ो जो पढ़ रही थी, लेकिन इन्होंने अंदर से निकाला, काले दिल में से निकाला, काले दिल में से निकाला कि हाँ यानी सरकार देखो रोक दिया मना कर दे। कहने का मकसद मेरा तो असल में यह था कि सरकार की नात तो बच्चे अंसार की बच्चियां भी पढ़ती थी, अब्दुल्लाह इब्ने रवाहा और हते हसन बिन साबित पढ़ते थे, तो ये यानी नात पढ़ना ये सहाबा की सुन्नत और पढ़वाना ये सरकार की सुन्नत के सरकार मिंबर रखकर हते हसन बिन साबित को ऊपर बिठाते हो, कहते हसन पढ़ो अब पढ़ो, मिंबर पर बिठाते सरकार नीचे बैठते और कहते ए हसन अब पढ़ो अब सुनाओ, तो फिर हसन बिन साबित सुनाते। अबू तालिब ने एक कसीदा यानी सरकार की नात लिखी थी, हालत कुफ्र में थे लेकिन हालत कुफ्र में सरकार की नात लिखी, उसका एक शेर था कि आपका वो चेहरा नूरानी चेहरा है, आपका वो खूबसूरत चेहरा है, वो गोरा चेहरा है, गोरे मुखड़े वाले के जिनके चेहरे के सदके में बादलों से बारिश तलब की जाती है और बारिशें बरसाई जाती, ये शेर अबू तालिब ने कहा था। कहते हैं कि एक दिन जब बारिश नहीं हो रही थी शिकायत हुई और अल्लाह के रसूल ने दुआ फरमाई और बारिश फौरन होने लगी तो सरकार की आंखों में आंसू आ गए, सरकार फरमाते हैं काश ऐ काश के अबू तालिब जिंदा होते, ऐ काश के अबू तालिब जिंदा होते। तो फौरन एक साहब शायद हज़रत अब्बास थे या हज़रत अली थे कोई थे, है ना, हज़रत अली तो बेटे हैं अबू तालिब के, तो वो थे या हज़रत अब्बास कोई था, लेकिन उन्होंने जिसमें उन्होंने ये कहा कि आपके गोरे मुखड़े के सदके में बादलों से बारिश मांगी जाती है और बारिश दी जाती है, सरकार ने फरमाया हाँ वही शेर मुराद है कि अगर अबू तालिब होते जिंदा तो वो देखते कि तुम्हारा शेर बिल्कुल सही शेर है, इसमें कोई गलत नहीं है, है ना। तो ये अल्लाह के रसूल की शान में नाते पढ़ना, अल्लाह तबारक व तआला ने भी यहाँ पर अपने महबूब की नात बयान फरमाई। अल्लाह फरमाता है कि वत्तकुल्लाह लअल्लकुम तुफ्लिहून, और अल्लाह से डरो ताकि तुम कामयाब हो जाओ। कामयाबी का राज अल्लाह से डरने में है, गुनाहों से बचने में है, कामयाबी जो है वो फालतू काम करने से नहीं मिलती। अच्छा तो वो बात अभी रह गई ना आखिर, यानी बात तो हो ही गई, लेकिन ये कि ये हमने जो मीलाद मनाया तो मीलाद में ये सारे काम हमने अच्छे अच्छे काम किए, नेकियों के काम किए, ये फालतू काम नहीं थे, ये अच्छे काम थे, तो इस पर तो सवाब मिलेगा। अब एक बात याद आई तो मैं आपको बताऊं कि अभी यानी हमारे यहाँ नियाज़ें होती है, नियाज होती है, एक आदमी से यानी एक आदमी ने एक मौलवी से सवाल किया कि भाई नियाज खाना कैसा, नियाज खाना कैसा, तो उसने बड़ी तफसील से समझाया कि नियाज तो नहीं खानी चाहिए। लेकिन ताज्जुब ये हुआ मुझे कि जिस आदमी ने यानी वो जो आदमी है ना वो भी उसी टाइप का है,
जिससे जैसा सवाल करें उसी टाइप का, लेकिन जिस आदमी ने सवाल किया मौलवी से कि नियाज खाना कैसा, उसने समझा कि भाई नियाज खाना जायज़ नहीं है, वो तो गौसे आज़म के या ख्वाजा के नाम से होती है, और इनका नाम हो अल्लाह का नाम ना हो तो शिर्क है, तो हराम है, खाना जायज़ नहीं है वगैरह वगैरह, उसने बहुत समझाया, मुझे तो नहीं पता उसने क्या समझाया, लेकिन इस तरह की बातें उसने समझाई। तो अब उनको तो चाहिए था ना, जिसने सवाल किया उसको तो चैन के खाने ना जाए, लेकिन सुबह सवाल किया, रात में तो नियाज खाने पहुंच भी गए बंदे, नियाज खाने पहुंच गए, और जब मुझे पता चला तो मैंने कहा ये तो आए हुए बैठे हुए हैं, क्या खाने तो पहुंच जाते हैं, सिर्फ सवाल ही करते हैं कि खाना जायज है कि नहीं है, और वो यानी पता चला कि जायज नहीं है लेकिन फिर भी खाने तो पहुंचे, और एक जगह नहीं, फिर आज मैंने दोबारा उन लोगों को देखा खाने पहुंचे हुए थे, तो खाने तो हर जगह पहुंच जाते हैं, सिर्फ यानी सवाल कर करके फितने फैलाना मकसद होता है, और ऐसे फितनों के लिए जो है ना, ऐसे फितनों के लिए अल्लाह ताला कुरान में आगे आयत आ रही है, बिल्कुल नेक्स्ट तफसीर में आएगी, कल अल फितना तो अशद्दु मिनल कत्ल, फितना फैलाना ये कत्ल से भी ज्यादा सख्त है, किसी का मर्डर कर दो ना ये भी इतनी बड़ी बात नहीं है जितनी बड़ी बात लोगों में फितना फैलाना है। तो ये न्याज के बारे में कि न्याज खाना जायज नहीं हराम है, क्यों हराम है ये, क्यों जायज नहीं है, कहते इसलिए कि गौसे आजम के नाम की है, और नाम तो सिर्फ अल्लाह का होना चाहिए, अल्लाह के नाम क्यों होना चाहिए। भाई देखे एक बात बताऊं आपको, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उम्मत के नाम से कुर्बानी की, उम्मत के नाम से कुर्बानी की, कुर्बानी की एक दुम्बा तो अपने नाम से कि ये मोहम्मद इब्न अब्दुल्लाह की के जानिब से अल्लाह की बारगाह में कुर्बान की, एक अपनी कुर्बानी दी हज के जो है इसमें बकरा ईद के मौके पर, फिर दूसरा जानवर दो दुम्बे सबा के, दूसरा जानवर लिया एक अपनी तरफ से हो गया, दूसरा लिया का ये उम्मत मोहम्मदिया की तरफ से, ये कुर्बानी उम्मत मोहम्मदिया यानी हम सब की तरफ से सरकार ने कुर्बानी फरमाई कि इस यानी गोया कि इसका सवाब मिलेगा सारी उम्मत मोहम्मदिया, सारी उम्मत मोहम्मदिया को इसका सवाब मिलेगा। ये अब सवाल ये है कि उम्मत के नाम की कुर्बानी की अल्लाह के लिए, तो जानवर कटा तो अल्लाह के लिए, गौस के नाम का बकरा काटते हैं ना वो भी बिस्मिल्लाह अल्लाह अकबर अल्लाह ही के नाम पर कटता है, बिस्मे गौस आजम नहीं काटते हम, बिस्मिल्लाह अल्लाह अकबर ही से काटते, तो ज़बह तो अल्लाह के नाम से हुआ, और हमने खाने पर पढ़ा भी कुल याविल काफिरून पढ़ी, सूरह कुल तीन मरतबा पढ़ी, सूरह फलक सूरह नास पढ़ी, सूरह फातिहा पढ़ी, अब ये सब पढ़ने से अगर खाना हराम हो जाता हो तो बताओ कुरान हदीस में, बताओ कुरान और हदीस में कि कुरान अगर खाने पर कुरान पढ़ोगे तो खाना हराम हो जाएगा। सिर्फ नाम का सवाल है कि नाम गौसे आजम की तरफ निस्बत, गौसे आजम के नाम की न्याज है इसलिए ना जाए, तो अल्लाह के रसूल ने उम्मत के नाम की कुर्बानी की, तो अब सवाल यह है कि वो दुम्बा सबा करके सरकार ने क्या किया, दफन कर दिया दुम्बा, दफन कर, इसका खाना तो शिर्क है, इसका खाना तो हराम है, ये तो नहीं खा सकते, दफन करो, ऐसा किया नहीं, ऐसा नहीं किया, उसका गोश्त सारे मुसलमानों में तकसीम कर दिया है ना। इसी तरह से हम जो है यहाँ यानी हम क्या चाहे बकरा सबा करें, चाहे कुछ यानी मुर्गा काटें, चाहे कुछ दाल चावल ही बनाकर खिलाएं, हमने गौसे आजम के नाम की, मतलब क्या हुआ कि बना इसका सवाब गौसे आजम के नाम से, इसका सवाब गौसे आजम के, ये ऐसे ही है जैसे कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में, यह हदीस मैंने आपको कई मरतबा सुनाई, एक बार फिर सुनाता हूँ ताज़ा हो जाए, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हजरत साद आए, हजरत साद इब्न मुआज रज़ियल्लाहु अन्हु, ये आए, आकर पूछा या रसूलल्लाह मैं सफ़र पर गया हुआ था, दूसरे शहर में था, और मेरी वालदा का इंतकाल हो गया, मुझे लगता है, मेरा दिल कहता है, मुझे लगता है अगर मेरी वालदा की वफात के वक्त मैं वहाँ मौजूद होता तो मेरी वालदा कुछ ना कुछ तो वसीयत करती कि ए बेटा साथ मेरी तरफ से फना नेकी का काम, फना सदका कर देना, खैरात कर देना, ये काम कर देना, वो काम कुछ तो बोलती, कुछ तो वसीयत करती, लेकिन मैं तो था ही नहीं, और उनका इंतकाल हो गया, वफा पा गई, तो अब अगर मैं उनकी तरफ से कुछ सदका करूं तो उनको पहुंचेगा, उसका सवाब पहुंचेगा। सरकार ने कहा बिल्कुल पहुंचेगा, बिल्कुल पहुंचेगा, पहुंचेगा यार, सुधा क्या करूं, सदका क्या करूं, खजूरें खिलाऊं गरीबों को, कपड़े पहनाऊं, क्या करूं, इन्होंने मुतलक सवाल किया रसूलल्लाह क्या सदका करूं। तो चूंकि उस जमाने में मदीने में पानी की बड़ी किल्लत थी, पानी बहुत कम था, यानी यहूदी के कुएं से जो ना एक दिन मुसलमान भरते थे, एक दिन यहूदी भरता था, उसके खेतों में डालता था, लेकिन मुसलमान के एक दिन वो भी किराए पर लिया, यानी बारी लगाई हुई थी। तो अल्लाह के रसूल ने फरमाया पानी की बड़ी तंगी है और मुसलमानों को बड़ी परेशानी है, तो फिलहाल इस जमाने में सबसे अजीम सदका यह है कि तू पानी के लिए कुआं खुदवा,
अब हज़रत साद ने जो है ना कुआं खुदवाया, कुआं खुदवाया, खुदवा दिया, पानी आ गया, बस छोड़ देते, खत्म, बात खत्म हो जाती। खत्म नहीं की इन्होंने, इन्होंने खत्म नहीं की भाई। अब यानी बनाया था पानी पिलाने के लिए, लोग पीते, सवाब तो मिलना था, लेकिन ऐसा किया नहीं। आए कुएं के पास, आए, आने के बाद कहा हादल बिहरोले उम्मे साद, ऐलान किया ये कुआं साद की मां का है, ये कुआं साद की मां के लिए। क्या मतलब? मेरी मां कर पिएगी, कोई और मत पीना, ये मतलब है? नहीं, ये मतलब नहीं है। मतलब ये है कि इससे जो पानी पिएंगे उसका जो सवाब मिलेगा वो साद की मां के लिए है। हमने दाल चावल बनाए, बिरयानी बनाई, जो भी बनाया, मुर्गा बनाया, जो भी बनाया, और हमने कहा कि वसे आजम की नियाज है। क्या मतलब हुआ कि ये हमने बनाकर जो खिलाया खिलाया, अब ये खिलाना और उस पर जो सवाब मिलेगा, जो सवाब मिलेगा, यानी गोया कि ये खाना हमने गौसे आजम की तरफ से बनाया है, ये खाना हमने गौसे आजम की तरफ। गौसे आजम जिंदा थे तो उनके यहाँ लंगर चलता था, वो यानी उनके घर में रोजाना यानी सुबह दोपहर शाम खाना चलता था, लोग आकर खाकर जाते थे। अब गौसे आजम नहीं रहे तो हम उनकी तरफ से एक दिन खिला रहे, एक दिन, वो भी एक वक्त खिला रहे, कौन सा बड़ा काम कर रहे। तो गोया के ये गौसे आजम की नियाज से मुराद मतलब ये हुआ कि इसका जो भी सवाब मिलेगा वो गौसे आजम के लिए, वो गौसे आजम के लिए। तो इसमें ये है इसाले सवाब। हमने न्याज नाम रख दिया, हमने शीरनी नाम रख दिया, है तो इसाले सवाब, और सवाब पहुंचाना कुरान और हदीस से साबित है, इसका कोई इनकार नहीं कर सकता। तो बहरहाल अल्लाह तबारक व तआला ने जो है हमें नेक तौफीक अता फरमाए। अल्लाह से हम डरते रहें, गुनाहों से बचते रहें, अबस और फालतू कामों से बचें, अबस और फालतू कामों से बचें, और अल्लाह तबारक व तआला का तकवा हासिल करें, आमाल सालिहा करें। वाखिर दुआ अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम।